बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, में डॉक्टर अज़हर हुसैन अपने यूट्यूब चैनल से आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज का हमारा टॉपिक है मौसम सरमा की खांसी, ड्राई कफ या ड्राई विंटर कफ। आजकल हमारे क्लिनिकल एक्सपीरियंस में हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा केसेस जो हैं वो सर्दी की वजह से नज़ला ज़ुकाम और खुश्क खांसी के रिपोर्ट हो रहे हैं। खुश्क सर्दी की वजह से, ठंडी हवाओं के चलने की वजह से, फोग की वजह से, मौसमी असरात की वजह से बहुत सारे पेशेंट्स या बहुत सारे लोग जो है वो इन मसाइल का शिकार हैं। तो मैंने सोचा कि अवामुन्नास की फलाह व बहबूद के लिए ऐसी मेडिसिन्स आप लोगों के साथ शेयर करूं जिन्हें आप इस्तेमाल करके इन अलामात या इन मसाइल से छुटकारा हासिल कर सकें। मौसमी असरात की वजह से खुश्क खांसी, नज़ला ज़ुकाम, बुखार की अलामात जो हैं वो बहुत ज़्यादा देखी जा रही हैं। इसमें कुछ कॉमन मेडिसिन्स हैं जो हम अमूमन पेशेंट्स में इस्तेमाल करवाते हैं और विद द ग्रेस ऑफ गॉड उनके बहुत ही इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। बहुत सारे केसेस हमारे पास दूसरे तरीका है इलाज से ट्रीटमेंट करवा के एंटीबायोटिक इंजेक्शंस लगवा के आते हैं और वो ठीक नहीं होते, और अल्लाह के फ़ज़ल से हमारे इन होम्योपैथिक अद्वियात से उन्हें बहुत ज़्यादा क्विक रिलीफ जो है वो हासिल होता है। इसके साथ सर्दी से कुछ बचने की प्रिकॉशंस जो हैं वो भी करें। ठंड से बचें, गर्म मशरूबात का इस्तेमाल करें, मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, बेड टाइम स्टीम लाजमी लें और नीम गर्म पानी में थोड़ा सा शहद मिक्स करके उसका इस्तेमाल वक्तन फ़वक्तन करते रहें। इसमें जो मैं मेडिसिन्स इस्तेमाल करवाता हूँ, खांसी खुश्क के लिए इंतहाई मुफीद हैं। उनमें नंबर 1 पेल्टोसिन 1 mg एंड नंबर 2 ड्रोसेरा 1 mg। इन दोनों की सिंगल डोज देनी है और डायरेक्टली 5-5 कतरे दोनों के मरीज़ की ज़ुबान पे डाल देने। सिंगल डोज, इसको दोबारा कतअन रिपीट नहीं करना। ना पेल्टोसिन को दोबारा रिपीट करना है, ना ड्रोसेरा 1 mg को दोबारा रिपीट करना है। जब भी आप ट्रीटमेंट शुरू करें तो इन दोनों अद्वियात की फ़र्स्ट डोज़ पेल्टोसिन 1 mg और ड्रोसेरा 1 mg की एक डोज़ पेशेंट्स को लाजमी डायरेक्टली 5-5 कतरे उनकी ज़ुबान पे डाल दें। इसके साथ एकोनाइट 30, ब्रायोनिया 30 एंड फास्फोरस 30, तीनों के अगर ड्रॉप फॉर्म में हो तो 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में डाल के, और अगर टैबलेट्स बनवा ली जाएं तो एक गोली सुबह, एक दोपहर, एक शाम, या खांसी की शिद्दत ज़्यादा हो तो इसका इस्तेमाल जो है वो आप दिन में 4 दफ़ा भी, सुबह दोपहर तकरीबन 4 बजे और रात के वक़्त दिन में 4 दफ़ा इनकी एक टैबलेट का इस्तेमाल करके आप इन मसाइल से मुस्तकिलन छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इन अद्वियात के साथ आप ब्रोंकॉल सिरप मसाउथ फार्मेसी का ले सकते हैं और ब्रोंकॉल सिरप की 1 चम्मच आधे कप नीम गर्म पानी में मिक्स करके 18 साल से कम उम्र के अफराद इस्तेमाल करें, और अगर 18 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद इस्तेमाल करना चाहें तो इसके 2 टेबल स्पून, 2 बड़े चम्मच आधे कप नीम गर्म पानी में पानी में मिक्स करके दिन में 3 दफ़ा खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। इन तमाम अद्वियात को इस्तेमाल करें और इन तमाम मसाइल से जो मौजूदा मौसम के मुताबिक चल रहे हैं इनसे छुटकारा हासिल करें। इन तमाम अद्वियात को ज़्यादा बेहतर है कि आप नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें, या आप अगर मेरे साथ रब्ता करना चाहें, मुझसे मशवरा करना चाहें तो मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा।
میری اس ویڈیو کو عوام الناس کی فلاح و بہبود کے لیے آگے شیئر ضرور کریں، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے میری تمام ویڈیوز کو لائک شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔